हेलो गाइज, वेलकम है आपका। आई होप आप सभी ठीक होंगे और अच्छे से होंगे। जैसा आप सभी को पता है कि जेकेएसएसबी जो है जूनियर असिस्टेंट का स्किल टेस्ट वो कंडक्ट कर रहा है, चल रहे हैं। वो टाइपिंग टेस्ट हो रहे हैं, काफ़ी सारे बच्चों के हो गए हैं और काफ़ी सारे बच्चों के अभी तक पेंडिंग है। ठीक है, तो काफ़ी सारे बच्चे जो है वो क्वालिफाई कर रहे हैं, इजी आराम से कर रहे हैं। अगर उनकी स्पीड कम भी आ रही है, घर पे 35 वर्ड्स आ रहे हैं, 36 आ रहे हैं, तो वो वहाँ पर आराम से क्वालिफाई कर रहे हैं। तो कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनकी घर पे स्पीड 40 आती है, 45 आती है, बट वो वहाँ पर डिस्क्वालीफाई हो रहे हैं। तो छोटी सी मिस्टेक से जो है बच्चे वहाँ पर डिस्क्वालीफाई हो रहे हैं। तो इस वीडियो में हम डिस्कस कर लेते हैं, ए टू जेड आपको मैं समझाऊंगा आपको कैसे करना है, आपको क्या करना है। अगर आप ये वीडियो आराम से देखोगे, आप अच्छे से समझोगे, तो आप इंशाल्लाह वहाँ पर क्वालिफाई कर पाओगे। ठीक है, तो सबसे पहले जो है यहाँ पर मैं बात करूँगा आपके जो एडमिट कार्ड्स है उसके बारे में। ठीक है, तो अगर मैक्सिमम बच्चे जो है उन्होंने मल्टीपल नोटिफिकेशन में अप्लाई किया है, तो उनके पास जो है मल्टीपल एप्लीकेशन नंबर होंगे। ठीक है, तो आपको यहाँ पर पहले चेक करना है कि आपका रोल नंबर सेम है सभी में। अगर सेम है तो आपको एक ही एडमिट कार्ड प्रिंट आउट करना है। ठीक है, तो यहाँ पर ज़रूरत नहीं है कि आपने 4 प्रिंट आउट करने हैं, 5 करने हैं, 7 करने हैं। आप एक ही प्रिंट आउट कर लीजिए अगर आपके रोल नंबर सेम है। अगर रोल नंबर जो है अलग अलग है, वो जो है मैच नहीं हो रहे हैं, तो आपको पहले जेकेएसएसबी ऑफिस जाना होगा, वहाँ पर क्लबिंग रिक्वेस्ट डालनी होगी। ठीक है, तो फिर जिस दिन आपका जो है स्किल टेस्ट होगा, तो आपको एक पेन साथ रखना होगा और एक आईडी प्रूफ साथ रखना होगा। ठीक है, आईडी प्रूफ कोई भी हो सकता है, आपका आधार हो सकता है, आपका वोटर आईडी, पैन कार्ड, कोई भी आप अपने साथ रख लीजिए। ठीक है, तो जब आप वहां पर पहुंचोगे, जब आपको वो अंदर बुलाएंगे, तो आपको पहले एक हॉल में बिठाएंगे जहां पर आपकी अटेंडेंस होगी, बायोमेट्रिक होगा और आपका जो है फोटो कैप्चर होगा। ठीक है, तो वो जो लिस्ट उनके पास होगी जिसमें आपका नाम होगा, तो उसमें जो है आपका वो सिग्नेचर लेंगे, आपकी आईडी चेक करेंगे और जो है बायोमेट्रिक लेंगे और फोटो आपका कैप्चर करेंगे। ठीक है, तो उसके बाद जो है वो आपको बोलेंगे कि आप जो है अपनी लैब्स में जाइए, जो आपके एडमिट कार्ड्स पर होंगे लिखा होगा कि आपको कौन सी लैब में जाना है, तो आपको उन लैब्स में जाना है। ठीक है, तो आपको एक बात का ध्यान रखना, आपका आपके पास जो भी मतलब फ़ोन होगा, वॉच होगी, वो सब आपको जो है वो निकाल के रखनी है। बैग साथ रख लीजिए, तो बैग में आप रख सकते हो। ठीक है, तो अगर आप वॉच पहनते हो तो वॉच आप जो है वो बाहर रख लीजिए, खोल के रख लीजिए, क्योंकि उससे जो है जब आप टाइपिंग करोगे, तो आपको उससे जो है काफ़ी सारी मिस्टेक्स होने के चांसेस होते हैं और जो है आपका हैंड जो है वो थोड़ा भारी भी होगा। ठीक है, तो इसलिए जो है वो आप खोल के रखिए बैग में, या फिर घर पे ही रखिए उस दिन। ठीक है, तो उसके बाद जब आप वहाँ पर जाओगे लैब में, किसी भी जगह आप बैठ जाइए जो आपको अच्छी लगे। ठीक है, फिर उसके बाद जब आप सिस्टम पे बैठोगे, तो वो आपको बोलेंगे कि आप जो है इसका नोटपैड ओपन कर लीजिए। नोटपैड जब आप ओपन करोगे, तो आपको पहले सारी कीज चेक करनी होगी। ठीक है, नोटपैड पे आप टाइप कर लीजिए आराम से, 2 मिनट का आपको टाइम मिल जाएगा। वहाँ पर जो भी नंबर कीज है, शिफ्ट है, बैक स्पेस है, एंटर है, या कोई भी की है जो यूज़ होती है, जैसे स्पेस बार हो गया, इंपॉर्टेंट कीज है, तो वो आपको चेक करनी है कि सही काम करे कि नहीं। अगर कोई की में आपको डिफिकल्टी लग रही है, तो आप उनको बोल सकते हैं कि इसका ये जो है की काम नहीं कर रही है। ठीक है, और आपको 1-2 मिनट जो है वो टाइप भी करना होगा, जो भी आपको याद है, कोई पैराग्राफ याद है, कोई ऐसे आपको याद है, तो आप टाइप कर लीजिए, ताकि आपके फिंगर्स सेट उस कीबोर्ड पर हो जाएंगे। क्योंकि घर पे जो है आप दूसरे कीबोर्ड पर प्रैक्टिस कर रहे हो, वहाँ पर दूसरा कीबोर्ड होगा। कीबोर्ड काफ़ी अच्छा होता है, अच्छी कंपनी का होता है, ना ज़्यादा हार्ड होता है, ना ज़्यादा सॉफ्ट होता है। ठीक है, तो आपके फिंगर्स उस पर सेट हो जाएंगे। फिर उसके बाद जो है वो आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस बताएंगे कि आपको कैसे यहाँ पर रोल नंबर अपना टाइप करना है, कैसे कहाँ पर आपको एंटर करना है, कहाँ पर आपको स्पेस बार यूज़ करना है। अगर आप पहली बार जो है वो टेस्ट दे रहे हो, तो आपको वो इंस्ट्रक्शंस ध्यान से सुननी होंगी। ठीक है, तो जब आप इंस्ट्रक्शन सुनोगे, तो फिर उसके बाद जो है वो आपको बोलेंगे कि आप जो है अपना यहाँ पर रोल नंबर एंटर करें। जैसे यहाँ पर जो है टाइपिंग मास्टर, जो वहाँ पर सॉफ्टवेयर होता है, टाइपिंग मास्टर प्रो होता है। ठीक है, जो जब आप वो ओपन करोगे, तो आपके सामने जो है सबसे पहले ऐसे इंटरफेस आएगा। ठीक है, ये वाला इंटरफेस आएगा, तो यहाँ पर जो है एंटर नाम की जगह आपको क्या करना है, रोल नंबर टाइप करना है। जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हो यहाँ पर, जैसे मैंने यहाँ पर टाइप कर रखा है। ठीक है, मान लीजिए ये रोल नंबर है, फिर उसके बाद आपको यहाँ पर डैश KMR, अगर आप कश्मीर से हो या जम्मू से हो तो JMU। ठीक है, शायद JMU ही वहाँ पर टाइप करना होता है। ठीक है, तो आपको इंस्ट्रक्शंस वहाँ पर देंगे। फिर उसके बाद जो है जब भी वो आपको बोलेंगे एंटर करो, तभी एंटर करो। ठीक है, ऐसे आप टाइप यहाँ पर ये अपना रोल नंबर इसमें
एंटर करोगे, फिर उसके बाद आप खुद से एंटर प्रेस मत कीजिए, ठीक है। जब वो आपको बोलेंगे आपको एंटर प्रेस करना है, तभी आपको एंटर प्रेस करना होगा, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पर एंटर प्रेस कर लिया, तो वहाँ पर जो है ये इंटरफेस आपके सामने स्क्रीन पर नहीं होगा, ठीक है। तो वहाँ पर क्या होगा, जो आपको पैराग्राफ मिलेगा टाइपिंग के लिए, तो वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर मैंने ये पैराग्राफ ओपन किया, तो ऐसे आपके स्क्रीन पर भी आएगा, ठीक है। तो आपको जब वो स्क्रीन पर आएगा, तो आपको ये टाइप नहीं करना है तब तक जब तक वो आपको नहीं बोलते, ठीक है। तो आपको वेट करना है, जब भी वो आपको बोले कि आप स्टार्ट कर लीजिए टाइपिंग, तो आपको स्टार्ट करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको एक टिप देना चाहूँगा, ठीक है। ये जो यहाँ पर आप टाइम देख रहे हो, टाइमर देख रहे हो, इसको जो है आपको इग्नोर करना है, इसकी तरफ आपको देखना ही नहीं है। जब आप टाइप कर रहे होंगे, तो इसको आपको भूल जाना है, मतलब जैसे यहाँ पर टाइमर है ही नहीं, ठीक है। तो काफ़ी सारे बच्चे जो है इससे भी कंफ्यूज हो जाते हैं, वो बार बार जो है टाइम चेक करते रहते हैं, उनकी स्पीड जो है डिक्रीज हो जाती है, और उनकी जो है यहाँ पर मिस्टेक्स भी काफ़ी सारे हो जाते हैं इस टाइमर की वजह से, ठीक है। तो आप टाइमर भूल जाइए, जैसे इसमें टाइमर है ही नहीं, ठीक है। 10 मिनट मिलते हैं वहाँ पर आपको, जब 10 मिनट कंप्लीट हो जाएंगे तो ये अपने आप रुक जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो अब हम लेवल की बात करें, जो पैराग्राफ, जो बच्चे डरते हैं कि शायद पैराग्राफ वहाँ पर काफ़ी डिफ़िकल्ट होगा, तो ऐसा नहीं है, काफ़ी ईजी लेवल का जो है पैराग्राफ वहाँ पर पूछा जाता है। तो मैंने भी कुछ कैंडिडेट से बात की थी, तो उनका जो है यही कहना है कि काफ़ी अच्छा जो है, काफ़ी इजी लेवल का जो है पैराग्राफ पूछा जाता है, ठीक है। जैसे ये एसऑप वाला पैराग्राफ है, काफ़ी सारे बच्चों ने इस पर प्रैक्टिस की होगी, इससे भी इजी आप समझ लीजिए कि पैराग्राफ वहाँ पर पूछा जाता है। वहाँ पर ज़्यादा मतलब डेट्स नहीं पूछते हैं कोई, ज़्यादा यहाँ पर जो ये इन्वर्टेड कामाज है वो सब नहीं पूछा जाता है ज़्यादा, ठीक है। तो आपको टेंशन नहीं लेनी है, जैसे ये एसओप वाला पैराग्राफ है, ऐसा ही इजी वाला पैराग्राफ वहाँ पर आएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जब आपको बोलेंगे कि आपको टाइप करना है, स्टार्ट कर लीजिए, तो जब भी आप अपना जो है ये की प्रेस करोगे, जैसे मैंने यहाँ पर ए प्रेस किया, ठीक है, तो यहाँ पर जो है ये टाइमर स्टार्ट हो गया। तो आपको टाइमर की तरफ नहीं देखना है, आपको जो है टाइपिंग करते रहना है, ठीक है। ठीक है, तो ऐसे आपको टाइप करना है, जैसे मैंने यहाँ पर ये मिस्टेक की है दिस, ठीक है। तो जब मैंने स्पेस बार यूज़ किया, तो उसके बाद जो है मैं इसको सही नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको यहाँ दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर मैंने स्पेस बार प्रेस किया, जैसे मैं आप यहाँ पर स्टोरेज लिखूंगा, ठीक है, STORES में यहाँ पर मिस्टेक कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आई आई छोड़ रहा हूँ, ठीक है, तो ये मिस्टेक हो गया, तो आपको पता लगा मैंने आई छोड़ दिया, ठीक है। अभी आपने स्पेस बार यहाँ पर प्रेस नहीं किया, तो आप जो है बैक स्पेस यूज़ कर लीजिए, यहाँ पर IES टाइप कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर ये अभी तक जो है स्पेस बार यूज़ नहीं कर रहे हो, ठीक है, तो आप जो है उसको करेक्ट कर सकते हो उस वर्ड को, ठीक है। अगर आपने जो है यहाँ पर टाइप किया और स्पेस बार यूज़ किया, तो आप जो है फिर आपका बैक स्पेस यूज़ नहीं करेगा, ठीक है। तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है। तो जैसे आप घर पे प्रैक्टिस कर रहे हो, ठीक है, अगर आपके घर पे स्पीड 35+ आती है, तो उसी हिसाब से, जिस हिसाब से आप घर पे प्रैक्टिस कर रहे हो, उसी हिसाब से जो है आपको वहाँ पर भी वो टाइपिंग करनी होगी, ठीक है। तो आपको जो है लेफ्ट में राइट में ज़्यादा ध्यान नहीं देना है कि इसकी स्पीड जो है ज़्यादा है, ये अच्छी टाइप कर रहा है, अच्छे से कर रहा है। तो आपको जो है अपने कंप्यूटर पे ध्यान देना है, मॉनिटर पे ध्यान देना है, और ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है आपका कीबोर्ड, आपको कीबोर्ड पर ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी आप भूल जाए कि आपके साथ जो है बाकी सारे बच्चे भी टाइपिंग टेस्ट दे रहे हैं, ठीक है। और इम्पॉर्टेंट बात जो है जिससे बच्चे यहाँ पर डिस्क्वालीफाई हो रहे हैं, वो है कैप्स लॉक, ठीक है। तो काफ़ी सारे बच्चे जब यहाँ पर टाइपिंग करते रहते हैं, तो उनका जो है कैप्स लॉक भी प्रेस हो जाता है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर कैप्स लॉक हो रखता हूँ, मैं यहाँ पर जो है कुछ भी टाइप करता हूँ, तो ये मिस्टेक मानी जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये बच्चे मिस्टेक करते हैं, उनको ध्यान ही नहीं रहता, कैप्स लॉक ऑन हो गया, तो वो टाइप करते रहते हैं, उनको पता है कि स्पीड अच्छी आ रही है, तो हम क्वालिफाई कर लेंगे। लेकिन जब बाद में जो है रिजल्ट आता है, तो वो डिस्क्वालीफाई वहाँ पर हो जाते हैं, ठीक है। तो इस जो है मिस्टेक से भी जो है काफ़ी सारे बच्चे डिस्क्वालीफाई वहाँ पर हो गए, ठीक है।
इसका भी आपको ध्यान रखना है। और साथ में जो है यहाँ पर कीबोर्ड में जो है आपका एक विंडोज़ की भी होता है, ठीक है। तो विंडोज़ की आपको यहाँ पर प्रेस नहीं करनी है, गलती से भी प्रेस नहीं करनी है, ठीक है। तो अगर प्रेस हो जाती है तो बच्चे फिर उससे कंफ्यूज हो जाते हैं, नर्वस हो जाते हैं कि अब हम क्या करें, ठीक है। तो इसका आपको ध्यान रखना है। तो आप जो है फिर स्पीड डिक्रीज हो जाती है, एक्यूरेसी भी फिर छूट जाती है, आपका टाइम भी जो है वेस्ट हो जाता है इसमें। तो कीबोर्ड का आपको ध्यान रखना है, ये जो कीज यूज नहीं होती है इनको आपको प्रेस नहीं करना है, ठीक है। जहां पर कैपिटल है तो आप शिफ्ट जो है वहां पर यूज कर सकते हो। अगर जो है सारा वर्ड जो है कैपिटल में है तब आप जो है कैप्स लॉक ऑन कीजिए, तो वो वर्ड आप टाइप कर लीजिए। जैसे मैंने यहाँ पर टाइप किया, फिर आपने स्पेस बार यूज किया तो कैप्स लॉक आप ऑफ कर लीजिए, ठीक है। तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है। बाकी यहाँ पर फुल स्टॉप, कामा, वो सब तो वहां पर पूछे जाते हैं, लेकिन ज्यादा जो है डिफिकल्ट नहीं पूछा जाता है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ, जैसे समथिंग, जैसे आपका यहाँ पर मान लीजिए ये टफ वर्ड है, ठीक है। तो जब आप यहाँ पर प्रैक्टिस कर रहे हो, टाइप कर रहे हो, मतलब वहाँ पर तो आपको लगता है कि टफ वर्ड है, तो आप जो है थोड़ी स्पीड कम कर लीजिए, आराम से इसको टाइप कर लीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद जो है कॉमन वर्ड्स आते हैं, जैसे अबाउट हो गया, तो आप जो है इसमें जो है स्पीड इंक्रीज कर सकते हो, ठीक है, जिससे स्पीड से आप जो है टाइपिंग कर रहे हो, ठीक है। तो आपको ऐसे टाइपिंग करनी है। बाकी जो टफ वर्ड्स है उस टाइम जो है आपको थोड़ी यहाँ पर स्पीड कम करनी है ताकि मिस्टेक ना हो, ठीक है। तो अगर आप इन बातों का ध्यान रखोगे तो आप आराम से इसको क्वालिफाई कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर काफ़ी सारे बच्चे जो है वो डिस्क्वालीफाई भी हो रहे हैं, लेकिन उनकी जो है वो अपनी गलती होती है, छोटी सी जो है मिस्टेक वो वहाँ पर करते हैं, या तो कैप्स लॉक ऑन रहता है, या फिर वो जो है स्पीड को इंक्रीज करने में लगे रहते हैं, फिर वो एक्यूरेसी से छूट जाते हैं, ठीक है। तो एक्यूरेसी भी इंपॉर्टेंट है। अगर आप घर में जो है आपकी 90%, 92, 93, 94 तक आती है, तो आपको एक्यूरेसी पर वहाँ पर फोकस करना होगा, तो आपको वहाँ पर बैक्स पे ज़्यादा यूज़ करना होगा, ठीक है। तो स्पीड जो है मैक्सिमम बच्चों की 35 प्लस ही आती है, बट जो बच्चे वहाँ पर डिस्क्वालीफाई हो रहे हैं वो ज़्यादा एक्यूरेसी से हो रहे हैं, तो 90% बिलो जो है उनकी एक्यूरेसी वहाँ पर टेस्ट में आ जाती है। तो ये कुछ जो है बातें हैं जो जिनका आपको ध्यान रखना है उस टाइपिंग टेस्ट में। अगर आप इन बातों का ध्यान रखोगे तो आप आराम से जो है इजी इसको क्वालिफाई कर पाओगे। बहुत ही इजी जो है लेवल की जो है पैराग्राफ वहाँ पर पूछी जाती है, तो आपको यहाँ पर टेंशन नहीं लेनी है। अगर जो है मान लीजिए कोई डेट भी वहाँ पर आपके पैराग्राफ में होगी, तो आप आराम से वो डेट टाइप कर लीजिए। आपको ज़रूरी नहीं है कि आप स्पीड से उसको टाइप कर लीजिए, तो वो मिस्टेक हो जाएगी, ठीक है। तो आप आराम से जो है वो डेट टाइप कर लीजिए, फिर बाकी कॉमन वर्ड्स हैं वो आराम से जिस स्पीड से आप कर रहे हो टाइपिंग उस स्पीड से कर सकते हो, ठीक है। फिर जब आपका जो है टाइमर जो है जब टाइम खत्म हो जाएगा, तो अपने आप जो है वो रुक जाएगा, ठीक है। वो बोलेगा प्रेस टू कंटिन्यू, ठीक है। तो आपको फिर जैसे आप एंटर करोगे तो आपके स्क्रीन पर रिजल्ट आ जाएगा, तो आपको वहीं पर पता लग जाएगा कि आप क्वालिफाई कर रहे हो या आपका जो है डिस्क्वालीफाई हो गया हो, ठीक है। तो मेरी जो है यहाँ पर ऊपर वाले से यही दुआ है कि सब जो है वो क्वालिफाई हो जाए, ठीक है। तो आपको जो है इन बातों का ध्यान रखना है, आपको बैक स्पेस का ध्यान रखना है, विंडो की का ध्यान रखना है, ठीक है। आपको ज़्यादा फोकस जो है स्पीड पर नहीं करना। अगर आपकी जो है वहाँ पर घर पे स्पीड अच्छी आती है, 35 प्लस आती है, बस आपको फोकस जो करना है एक्यूरेसी पे करना है, ठीक है। तो अगर आपकी एक्यूरेसी ठीक है वहाँ पर, मतलब 98 है, 95 प्लस है, तो आप जो है वहाँ पर अपनी स्पीड पर फोकस कर सकते हो। अगर जो एक्यूरेसी कम आती है तो आप जो है स्पीड पर ज़्यादा फोकस मत करो। जिस तरीके से, जिस हिसाब से जो है घर पे आप प्रैक्टिस कर रहे हो, उसी जो है स्पीड से जो है आप वहाँ टेस्ट में भी वो जो है ये टाइपिंग आप वहाँ पर कर लीजिए, तो आप जो है इंशाल्लाह क्वालिफाई कर पाओगे, ठीक है। तो ये था टाइपिंग के रिलेटेड जो स्किल टेस्ट जो है JKSSB कंडक्ट कर रहा है अभी। तो इन बातों को आप ध्यान रखिए। बाकी वहाँ पर जो है पहले चेयर आप चेक कर लीजिए, जब आप बैठोगे चेयर तो अच्छी होती है, एडजस्ट कर लीजिए अपनी हाइट के हिसाब से। किसी की हाइट ज़्यादा होती है, किसी की जो है कम होती है, तो चेयर भी आप एडजस्ट वहाँ पर कर सकते हो। अगर आपको लगता है चेयर जो है टूटी है, टेढ़ी मेढ़ी है, तो आप वहाँ पर उनको बोल सकते हो कि हमें जो है दूसरी चेयर दे दीजिए, ठीक है। तो आई होप जो है अब आपको कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं आएगी टाइपिंग टेस्ट में। अगर आपको अभी मतलब आपकी टाइपिंग टेस्ट में अभी टाइम है, तो आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए, तो ज़्यादा यहाँ पर आपको टेंशन नहीं लेनी है कि वहाँ पर पैराग्राफ जो है काफ़ी टफ आएगा।
जो इजी पैराग्राफ है सबसे जो इजी है इसमें, तो उसमें ज़्यादा प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। जैसे व्हाट इज़ कास्ट, ठीक है, तो इसकी आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। इसी हिसाब से जो है वहाँ पर पैराग्राफ पूछा जाता है। जैसे यहाँ पर जो है या ओके जो है यहाँ पर आप देख सकते हो कैपिटल वर्ड में लिखा है, तो वहाँ पर भी आपको ये कैपिटल में ही लिखना है। अगर वहाँ पर जो है कोई वर्ड जो है किसी वर्ड की जो है वहाँ पर स्पेलिंग गलत होगी, जैसे यहाँ पर लिखा है किड्स, ठीक है, तो वहाँ पर KUDS लिखा होगा, ठीक है। तो आपको ये नहीं करना कि इन्होंने जो है यहाँ पर स्पेलिंग मिस्टेक गलत की है, मिस्टेक की है, तो मैं सही करूँगा, तो वो आपकी मिस्टेक हो जाएगी। जैसे वहाँ पर स्क्रीन पर लिखा होगा, जैसे KUDS ही लिखा होगा, तो आपको वही टाइप करना है, आपको KIDS नहीं टाइप करना, ठीक है। तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है। तो आई होप कि अब आपको समझ आ गया होगा कि कैसे क्या करना है, ठीक है। बाकी रिजल्ट आपको वहीं पर पता लग जाता है कि आप क्वालिफाई कर रहे हो या डिस्क्वालीफाई हो रहे हो। तो ये इंपॉर्टेंट जो है स्किल टेस्ट है, क्योंकि यहाँ पर जो है 7 नोटिफिकेशन का एक ही स्किल टेस्ट हो रहा है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अब जो है आपको अच्छे से प्रैक्टिस करनी होगी, ध्यान देना होगा। तो अगर अभी टाइम है तो अच्छे से प्रैक्टिस करो, ज़्यादा वहाँ पर जो है पैराग्राफ टफ नहीं आता है, ईजी आता है। तो काफ़ी सारे बच्चों की रिक्वेस्ट भी आई थी कि इस पर जो है एक वीडियो बनाए, तो हमने जो है आज आपके लिए ये वीडियो बनाया। कि आई होप कि आपको जो है ये वीडियो पसंद आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आ गया होगा तो आप वीडियो जो है लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए जिनको जो है यहाँ पर स्किल टेस्ट है JKSSB का। और अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। यहाँ पर आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलते रहते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच एंड टेक केयर।